हाँ जी, सत श्री अकाल जी। मैं विक्रमजीत सिंह, खालसा फर्नीचर एंड इलैक्ट्रॉनिक्स बठिंडा तो अज तुहाडे लई लैके आए जी कंपनी के डबल डोर के रैफ्रीजरेटर जिहड़ा कि स्मार्ट इन्वर्टर कंप्रैशर विच आउंदा है। 10 ईयर की कंप्रैशर की वारंटी है। 2 स्टार मॉडल के विच आउंदा है। 2024 का नवा मॉडल है। अगर ये तुसी बजाज फाइनेंस दी आसान किस्तां ते भी खरीदना चाहुंदे हो तो बजाज फाइनेंस भी साडे कोल अवेलेबल हैगा। क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड ते बहुत वधिया कैशबैक की ऑफर चल रही है। मेरा नंबर स्क्रीन पर शो कर रहा है। अगर तुसी कोई फ़ोन करके पूछना चाहते हो तो फ़ोन करके भी राय लै सकते हो। हाँ जी, सत श्री अकाल।